वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग अनदर वीडियो. होप यू गाइस डूइंग गुड. मैं अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक ठाक हूँ. बिलेटेड ईद मुबारक. आई नो मेरा इस दफा ईद का कोई व्लॉग नहीं बना बिकॉज हमारी ईद वॉज सो बोरिंग दिस टाइम. वी डिड नथिंग एट ऑल, लाइक डिड नथिंग एट ऑल. एंड ऊपर से मेलबर्न के हालात बहुत बुरे हुए हैं. एवरी डे यू आर हियरिंग लाइक 700 केसेस, कोविड केसेस. सो उसकी वजह से ना स्टेज 4 लॉकडाउन हो चुका है. एंड जब स्टेज 4 लॉकडाउन हुआ हुआ है, दैट मीन्स वी कांट गो आउटसाइड, वी कांट डू एनी सॉर्ट ऑफ पार्टी. सो आई वाज लाइक यार मैं क्या करूँ. आई एम श्योर दिस कोविड इज टेकिंग टोल ऑन एवरीबडीज मेंटल हेल्थ. एवरीबडी इज ट्राइंग देयर बेस्ट टू स्टे पॉजिटिव एंड टू स्टे स्ट्रांग. एंड प्लीज लुक आफ्टर योर सेल्फ, लुक आफ्टर योर फैमिलीज, बिकॉज इट्स नॉट मजाक. आई हैव नोन पीपल हु हैव हैड कोविड एंड दे टेल मी इट इज life threatening, it is scary to be honest. So yeah, just stay strong, keep your immunity high and look after yourself and your families. Khair, chalte hain ek cheez pe. Can you see that? Yes, I've been waiting for this for almost 3 weeks now, because this is something that I bought from my own hard earned money. Kya kaha maine? This is something I've bought from my own hard-earned money. Yeah, sahi to keh rahi hu. And as you all know, I have a YouTube and an Instagram. I hope aap log mujhe Instagram pe follow kar rahe hai. So mujhe na chahiye hota hai laptop to edit my content, because that's how I work. And I thought ki yaar it's peak time, I look for a laptop. I was looking into different brands. I asked my younger brother because he's into IT and computers and he's a software developer, so he knows a lot of things about laptop. He was giving me other options too, but then I really wanted something very chic and something trendy as well as something good. So he suggested me to go for Apple MacBook Pro 2020. I'm really excited because I've never had a MacBook. I've been an Apple user for iPhone but never had a MacBook before. So this is going to be my first time. And yeah, I know thoda easy nahi hoga laptop use karne mein, thoda sa kahin na kahin difficulties aayengi, but I do understand Apple and their apps and the App Store, so I'm somewhat अकलमंद. बट खैर अब डब्बा खोलते हैं बिकॉज आई कॉन्ट वेट टू सी वॉट्स इन साइड एंड हाउ गॉर्जियस इट लुक्स. मैंने बाय द वे सिल्वर कलर ऑर्डर किया है बिकॉज द ग्रे वॉज अ बिट डार्कर. आई वॉन्टेड समथिंग लाइट एंड समथिंग वाइब्रेंट जस्ट लाइक मी. या सो लेट्स ओपन इट. सो वाइल ओपनिंग द बॉक्स लेट मी गिव यू अ लिटिल डिटेल एंड स्पेक्स फॉर दिस लैपटॉप. आई हैव ऑर्डर्ड 13-inch मैकबुक प्रो इन सिल्वर कलर which cost me around $1,850. I also ordered some accessories and this box comes with a laptop, your charger, charging cable and the warranty card of course. So this laptop is 1.4 GHz quad core 8th generation Intel Core i5 processor with turbo boost to 3.9 GHz, 256 GB SSD memory, 13-inch retina display with True Tone Intel Iris Plus graphics 645, 2 Thunderbolt, 3 ports, touch bar and touch ID, backlit magic keyboard, which is the best part. Honestly speaking, I think I'm in love with this laptop. It's pure love. Trust me. Oh God, अभी घर इतना गंदा हुआ हुआ है that I don't even feel like doing anything. I mean, I thought about cleaning the house, but if I show you guys, you'll be like, भाग जाओ घर से, भाग जाओ, but सफाई नहीं करो because इतना आर्या ने कुछ गंद किया हुआ है. मामा एक कमरा ठीक करती है, आर्या दूसरे कमरा खराब करती है. Kids these days are literally going cranky and it's all because of COVID. Thanks to COVID, हमारे मेलबर्न में 2 हफ्ता और extension हो गई है lockdown की. So you can imagine what pain we are going through. Arya ka kinder bhi band hai, so you know wo bhi wahan nahi ja sakti, to ghar is the only place where she gets to do all the mess and then mummy gets to clean the mess. I mean aisa kyun hai ki hum log kuch aur kar hi nahi pa rahe, you know, like lockdown mein matlab dimag aisa kharab ho raha hai hamara, even bahar jane ke liye bhi na, you feel like घर से टाइम मिलेगा तो हम बाहर जाएंगे. बाहर आप जा सकते हैं फॉर एक्सरसाइज पर्पस, सो वी कैन गो आउट फॉर अ वॉक, बट ओनली फियर फ्री, राइट. खैर अभी मम्मी करेंगी घर की सफाई बिकॉज घर बहुत गंदा हुआ है. लेट मी शो यू गाइस व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. ओके, ये हाल होता है जब बच्चों को इस लॉकडाउन में आप कोई प्लेडो एक्टिविटी खिलाते हैं. लेकिन क्या करें, ये भी इनकी और हमारी सैनिटी के लिए बहुत ज़रूरी है. पूरे घर में प्लेडो के पीसेस तो हैं ही, साथ में कुशंस भी इधर उधर और टॉयज इधर उधर, मतलब क्या यार. इसी के साथ आप देख सकते हैं इन मैडम ने टीवी का क्या हाल किया है. ये कारनामा बेसिकली लोशन के साथ सर अंजाम दिया गया है. कैन यू इमेजिन.
और इस रूम का तो आई थिंक कोई इशू है, क्योंकि ये रूम जितना मैं साफ करूं लेकिन ये कभी साफ नहीं रह सकता। कचरा ना हो इस घर में तो शायद हम सांस ही ना ले सकें। क्या आपको नज़र आ रहा है ये नामालूम अफराद जो यहाँ पे छुपा हुआ है, जिसने ये सब कार्रवाई की है? क्या आपको दिखा ये बच्चा? ये है वो। खैर अब चलते हैं डाइनिंग टेबल की तरफ और मैं आपको दिखाती हूँ वहाँ का नज़ारा भी, मतलब वहाँ भी कुछ कम गंद नहीं है। ये लीजिए, जैसा मैंने कहा था यहाँ भी कुछ वैसा ही हाल है। प्लेडो की रोटियाँ बन रही हैं, मतलब क्या। और पीछे किचन का हाल तो आप देख ही सकते हैं, काफ़ी बेहाल सा किचन हुआ है आजकल मेरा। तो आपको दिख गया ना व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट। माय हाउस इज अ रियल रियल मेस राइट नाउ एंड आई नीड टू क्लीन इट अप। एंड उसके बाद ना, वंस आई एम डन क्लीनिंग, आई एम गोना मेक समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग टुडे। अच्छा, अब इसमें इंटरेस्टिंग की बात क्या है? वो इंटरेस्टिंग की बात ये है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में ये चीज़ कभी नहीं की। बता दूँ क्या चीज़ है? आई एम गोइंग टू मेक चाय फॉर माई सेल्फ। आई नो यू गाइज मस्ट बी थिंकिंग व्हाट द हेल इज रॉन्ग विद दिस वुमन, चाय नहीं पी जिंदगी में कभी। एक्चुअली आई नेवर ट्राइड चाय एवर इन माई लाइफ, सो टूडे आई एम गोना डू दैट एंड या आई एम गोना मेक चाय। पर उससे पहले आई थिंक थोड़ी सी ना थोड़ी सी सफाई हो जाए, बिकॉज सफाई निस्फ ईमान है। आई स्वेयर वी नीड दिस बैडली, सो या आई एम गोना गो क्लीन अप एंड यू कैन कम जॉइन मी। This mirror table looks beautiful, but it's very high maintenance coffee table. I will be very honest. Every day you need to clean the mirror because of pollen, Arya's hands and whatnot. Otherwise, it doesn't look clean. And of course, साथ में वैक्यूम भी जरूरी था क्योंकि आपको पता था कि मेरे कारपेट का क्या हाल हुआ हुआ है। So yeah. I think finally the lounge still looks much better. Yeah, it's all clean. Bye Arya, we're going to go to the other room. Bye. अब बारी आती है इस रूम की, so I'm gonna clean this mess up and laptop चल रहा है, गाने चल रहे हैं, so yeah, let's enjoy cleaning this room. While I'm cleaning, so this is what happens. This is very normal for us. Baby tantrums. Toddler तो नहीं रही अभी मैडम जी, but she still has some tantrums. Why are you crying? Tell me. What is it? Okay, don't kick mommy. Why are you kicking mommy? Achha, tell me now, what do you want to make? Oi? That's not nice, Baba. That's not nice. This, can you guys see? So this is what I go through every day. Every single day. When mommy has nothing to do, what does she do? Smile. All you can do is just smile and relax. And of course, now I need to go cuddle her. Arya, what happened? Tell me. Oh, my little baby. You want cuddle? You want cuddle? You want cuddle? Oh. क्या चाहिए मेरे बाबा को? मेरा बेटा. मामा की जान. Finally, this place looks clean, but I'm 100% sure this little monkey here is going to do another mess very soon. Hi guys! उस दिन हमारा प्लान था सफाई करके हम चाय पियेंगे, बट वो प्लान थोड़ा फ्लॉप हो गया क्योंकि मुझे काफी टाइम लगा सफाई करते हुए, सो आई डिडंट गेट टाइम टू मेक चाय फॉर माई सेल्फ। सो जिसको नहीं पता, लेट मी टेल यू गाइज समथिंग वेरी वियर्ड अबाउट मी, अ फैक्ट दैट नोबडी बिलीव्स। आई हैव नेवर हैड चाय इन माई लाइफ। ये जो हमारे घर चाय आती है ना, ये मेरे लिए नहीं आती है, इरफान के लिए आती है। आई डोंट नो चाय कैसी टेस्ट करती है क्योंकि मैंने कभी चाय पी नहीं है। सो टुडे आई थॉट आई विल मेक चाय फॉर माई सेल्फ एंड लेट्स सी व्हाट इज द हाइप अबाउट, व्हाट इज चाय, यू नो हाउ डज इट टेस्ट, और क्या मजा आता है लोगों को चाय पी कर। मैं चाय बनाना जरूर जानती हूँ क्योंकि मैं बाबा के लिए चाय बनाती थी जब मैं पाकिस्तान में होती थी, तो मुझे ये पता है कि चाय बनती कैसे है, पर मुझे एग्जैक्टली ये नहीं पता कि चाय टेस्ट कैसे करती है और चाय को पीने के बाद
क्या मजा आता है लोगों को. यू नो आई हैव सीन अ लॉट ऑफ मॉम्स हु से कि भाई हम तो सुबह उठ के सीधा चाय पीते हैं वरना हमारे सर में दर्द हो जाता है. सो आई डोंट नो व्हाट दिस ऑल अबाउट. आई वांट टू नो दैट. सो दिस इज द चाय दैट वी ड्रिंक. इट्स द ट्विनिंग्स असम बोल्ड, वन ऑफ द गुड चायज. हमारे फ्रेंड्स ने भी हमें बोला हुआ है क्योंकि वो जब भी हमारे घर आते हैं और हमारी चाय पीते हैं तो दे से कि यार दिस चाय इज रियली स्ट्रांग एंड इट्स जस्ट लाइक पाकिस्तानी कड़क चाय. अब मुझे इन वर्ड्स की बिल्कुल समझ नहीं आती कि कड़क चाय और सॉफ्ट चाय और ये सब क्या होता है, यू नो. सो लेट्स ट्राई टुडे एंड लेट्स सी के हाउ डू आई रिएक्ट टू चाय. लाइक सीरियसली इट्स गोना बी फन. आई एम एक्साइटेड बट आई एम स्केयर्ड टू बिकॉज मैंने एक दफा ट्राई करने की कोशिश की थी बचपन में और मेरी जुबान आगे से जल गई थी. सो आई डोंट वांट दैट हैपनिंग अगेन. बट चले कोशिश करते हैं. लेट्स गो अहेड मेक चाय. आई एम श्योर आप सबको दूध पत्ती बनाने का तरीका तो आता है, तो रेसिपी बताने के बजाय लेट मी टेल यू अ लिटिल स्टोरी रिलेटेड टू चाय. तो स्टोरी कुछ ये है कि मेरी मेहंदी और शादी के इवेंट के बीच में एक दिन ऑफ था और उस दिन बेसिकली मेरी पार्लर में मेहंदी लगाने की अपॉइंटमेंट थी. अब थकन की वजह से हमें बिल्कुल याद नहीं रहा और रात के 9 बजे बाबा ने मुझे कहा कि फरी चाय तो बना दो, कल तो आपने वैसी रुखसत हो जाना है, तो लेट्स हैव लास्ट कप ऑफ टी ऑफ़ योर हैंड्स. मैं भी बड़े खुशी खुशी बाबा के लिए चाय बनाने गई और जब चाय बनाते बनाते मैंने बाबा की बात पे गौर किया और अपने हाथों को देखने लग गई तो मतलब प्यार की जगह मेरी आंखों से बड़े बड़े आंसू टपकना शुरू हो गए और बाबा को जब आवाज़ें गई मेरी बच्चों की तरह रोने की, वो घबरा के भागते हुए किचन में आए और कहते हैं क्या हुआ. मैंने कहा बाबा मैं तो अपने हाथों में मेहंदी नहीं लगवाई, मतलब आज मेरी अपॉइंटमेंट थी और मैं कंप्लीटली भूल गई और फिर जो मेरा रोना था बस. बाबा ने लिटरली अपना सर पकड़ लिया और बोला कि यार मतलब इस लड़की का मैं करूँगा क्या. खैर हमने अपॉइंटमेंट तो बुक करा ली नेक्स्ट डे अर्जेंट मेहंदी अप्लाइंग की, बट वो मज़ा नहीं आया जो दुल्हन की मेहंदी का होता है. असल में वो कहते हैं ना ज़िंदगी में हर छोटे छोटे मोमेंट्स की कुछ ख़ास बातें होती हैं, तो यही एक छोटी सी बात थी जो मुझे याद है चाय से रिलेटेड. खैर अब चाय भी रेडी है, सो लेट्स गो एंड ट्राई इट. सो गाइस एज़ यू कैन सी चाय रेडी है, एक चम्मच चीनी भी डाल दी है और अभी मुझे काफ़ी गर्म लगी है, सो आई एम अ बिट स्केयर्ड क्योंकि मुझे अपनी ज़बान जलाना बिल्कुल पसंद नहीं है और थोड़ा सा डर लग रहा है कि गर्म होगी जल जाएगी ज़बान. बट लेट्स ट्राई. ओके ओके लेट मी ट्राई अगेन. मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैं गर्म दूध पी रही हूँ बट विथ लिटिल डिफरेंट टेस्ट टू इट. इट्स एक्चुअली नॉट दैट बैड. इट्स एक्चुअली गुड. व्हाई आई नेवर हैड चाय इन माय लाइफ. मुझे अब ये समझ नहीं आ रही कि मैंने कभी चाय पी क्यों नहीं. सॉरी अबाउट द सुर बिकॉज मैं फर्स्ट टाइम पी रही हूँ, सो मुझे नहीं पता कि चाय पी कैसी जाती है. मैंने बचपन में देखा था कि माय सिबलिंग्स यूज्ड टू ड्रिंक इट इन द सॉसर एंड अ लॉट ऑफ पीपल एज वेल. But let's see. Not that bad actually. It's very soothing, you know. It's giving me that maybe it, because it has caffeine in it. I don't know if chai has caffeine. I don't know. But aisa lag raha hai kafi dimag ko na sukoon sa mil raha hai. Now I get why people like chai early morning. Okay, I think I just burnt my tongue because I took in too much. But it's actually not bad. It's actually good. Like I'm surprised मैंने कभी चाय पी नहीं और अब मैं पी रही हूँ तो मुझे बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे मैं पीती रही हूँ इसको. Good. It's good. I actually don't like the aftertaste of it. एक अजीब सा टेस्ट आ रहा है मुँह में. So I'm not happy with that taste. But as soon as you drink it, it tastes really good. मज़े किया है, गरम गरम है, मज़ा आ रहा है सर्दियों में पीने के लिए. आई थिंक गुड, नॉट अ बैड ऑप्शन. कॉफ़ी इज़ गुड बट कॉफ़ी के साथ भी यही मसला है कि उसका आफ्टर टेस्ट मुझे इतना पसंद नहीं आता, लाइक द बिटर टेस्ट दैट कम्स आफ्टरवर्ड्स. आई जस्ट कांट टेक इट. सो या आई थिंक दिस टी इज़ गुड. आई कैन एक्चुअली मेक गुड टी. या इट्स एक्चुअली गुड, नॉट बैड. वैसे मैंने मुझे नहीं पता कि कड़क चाय क्या होती है बट जो भी मैंने बनाया है ना वो इतनी बुरी नहीं है, आई बी ऑनेस्ट. सो या नेक्स्ट टाइम इफ आई गो टू माई फ्रेंड्स हाउस आई एम डेफिनेटली ऑप्टिंग फॉर द चाय क्योंकि हमारे फ्रेंड सर्कल में जब चाय का सीन होता है आई एम द ओनली वन हु सेज नो चाय फॉर मी. एवरीबडी इज लाइक तुम चाय नहीं पीती है. मैं लाइक नहीं,
बट आई थिंक नेक्स्ट टाइम आई विल से येस बिकॉज इट्स नॉट दैट बैड, स्पेशली ड्यूरिंग विंटर्स. मुझे नहीं लगता मैं ये समर्स में कभी पी सकूंगी बिकॉज आई एम नॉट अ हॉट ड्रिंक पर्सन. आई पर्सनली डोंट लाइक हॉट ड्रिंक्स, बट दिस इज गुड फॉर विंटर्स, स्पेशली जब आप खाना शाना खा लेते हो उसके बाद. बट ग्रीन टी का मुकाबला नहीं है, आई बी ऑनेस्ट. Alright guys, अब मैं अपनी चाय खत्म करती हूँ एंड आई विल सी यू गाइज अगेन विद अनदर व्लॉग. आई नो हमारे व्लॉग्स काफी डिले हो रहे हैं, बट नो मोर डिलेइंग, नो मोर टेकिंग अ ब्रेक, एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू सम लाइक्स एंड कॉमेंट्स एंड लॉट्स ऑफ लव. अच्छा, जो लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए. मेरा इंस्टाग्राम का कॉन्टेंट काफी डिफरेंट होता है यूट्यूब से, सो यू विल एंजॉय मोर ऑफ मी. दैट्स ऑल अबाउट इट गाइज, आई विल सी यू अगेन, बाय.